तो आज हम हाइड्रोजन गैस बनाने जा रहे हैं और हाइड्रोजन गैस को हमने बलून के अंदर फिल करना है और उसको आपके पास लेके जाएंगे तो देखते हैं कि कैसा रिएक्शन हमें देखने को मिलता है। तो हाइड्रोजन गैस बनाने के लिए हमें सबसे पहले वाटर चाहिए। वाटर मैंने इस बॉटल में भर दिया और इसके अंदर हम ऐड करने जा रहे हैं कॉस्टिक सोडा यानी कि NaOH। तो इसके अंदर मैंने बहुत सारा कॉस्टिक सोडा और NaOH जो है डिज़ोल्व कर दिया है। इसको हम थोड़ा सा डिज़ोल्व कर लेते हैं, ठीक है, ताकि इसके अंदर हल हो जाए। और उसके बाद हमने इसके अंदर डालना है एल्यूमिनियम फॉयल, ठीक है। देख सकते हैं कि रिएक्शन हमारे पास स्टार्ट हो चुका है। इसके ऊपर मैंने गुब्बारा लगा दिया था, गुब्बारा हमारे पास फूलता जा रहा है और इसके अंदर कौन सी गैस जमा हो रही है? हाइड्रोजन गैस जमा हो रही है। तो अब हम इसको उतारते हैं। तो याद रखिएगा कि हाइड्रोजन गैस जो होती है वो हवा से हल्की होती है। तो देखें कि ये फौरन से हवा में उड़ता जा रहा है गुब्बारा, ठीक है। तो अब हम जब इसको आग के पास लेके जाएंगे तो देखते हैं क्या होता है, लेकिन इसको घर में करने की कोशिश मत कीजिएगा क्योंकि ये थोड़ा सा डेंजरस हो सकता है। तो आइए चलते हैं, करके देखते हैं।